إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه في أسفل سافلين وبعد وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله خلق آدم على صورته وقال إن الله لا ينظر ولكن ينظروا الى قلوبكم واعمالكم وبعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد کبریائی اور بڑائی اور تعریف ہے صرف اور صرف وحدہ لا شریک له اللہ سبحانہ وتعالی کی جو تمام جہانوں کا تنہا خالق مالک اور رازق ہے اور ہزاروں ہزار درود و سلام ہو ہمارے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. انشاءاللہ تعالی ہمارا آج کا پہلا عنوان رہے گا خوبصورت نوجوان. پچھلے تین عناوین کی طرح یہ بھی بہت ہی کنفیوژن میں لوگوں کو یہ عنوان کے تعلق سے رہا کہ خوبصورت نوجوان بولے تو اس کے تعلق سے کیا بیان ہونے والا ہے, اس میں کیا بات ہونے والی ہے. تو ہم وہی بات کریں گے جو شریعت نے اس کے تعلق سے بیان کیا گیا ہے, مطلب خوبصورتی کی اہمیت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک کیا ہے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جن کو یہ خوبصورتی عنایت عطا کی, جس کو ہم دنیا کی نظر میں کہتے ہیں حسن و جمال, تو وہ اللہ کے نزدیک کیا معنی رکھتی ہے. اور اللہ کے نزدیک کیا صرف یہی جو ہے ایک شرط ہے کامیابی کے لیے؟ کیا ایک شخص جس کو اللہ تعالیٰ نے یہ آزمائش کے طور پر عنایت کیا ہے, کیا صرف اس کی بدولت وہ جنت میں جائے گا؟ انشاءاللہ تعالیٰ چند چیزیں میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. میں نے آپ کے سامنے جو ہے سورۃ تین سورہ نمبر 95 کی آیت نمبر 4 اور 5 خطبے میں پڑھی, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, کہ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے کہ ہم نے انسان کو بہترین صورت میں پیدا کیا ہے, ایک بہترین خلقت بنایا ہے. مطلب اللہ تعالی نے یہاں پر کسی خاص انسان کا نام نہیں لیا ہے, یہاں پر آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے, کہ انسان کی جو بناوٹ بتائی گئی ہے یہاں پر وہ سب سے بہترین ہے. اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے, یہ ہم جو ہے اپنے اندر جو ہے فرق کرتے ہیں کہ کوئی اچھا ہے کوئی برا ہے, کوئی کالا ہے کوئی گورا ہے, کسی کی ناک اچھی ہے کسی کی ناک خراب ہے, کسی کی آنکھیں اچھی ہیں کسی کی آنکھیں خراب ہیں, لیکن اللہ تعالی نے کہا کہ ہم نے پورے انسانوں کو بہترین بنایا ہے. اس لحاظ سے ایک تو صورت کے معاملے میں دیگر مخلوق سے اس کا موازنہ کیا جائے, کمپیئر کیا جائے, جیسے بہت سارے چرند اور پرند ہو گئے ان کے مقابلے میں انسان کو سب سے بہترین اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بنایا. لیکن اس میں خاص بات جو علماء اور مفسرین اس کے بارے میں لکھتے ہیں وہ یہ کہ انسان کو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دی, اور علماء بتاتے ہیں کہ مسلمان پر اللہ تعالیٰ کے دو احسان ہیں, ایک تو جو ہے عقل دی کسی بھی چیز کو اچھائی اور برائی کو جاننے کی, یعنی اس میں فرق کرنے کی, اور دوسری جو عنایت کی مسلمانوں پر اللہ تعالیٰ نے وہ یہ کہ ان کو ہدایت دی. یہ بہت بڑا احسان ہے کہ ان کو جد و جہد نہیں کرنا ہے کہ حق اور باطل میں فرق کرنے کے لیے, ان کو کوشش نہیں کرنا ہے حق جاننے کے لیے, مطلب ان کو جو ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ریڈی میڈ اسلام دے دیا ان کو, اگر اس پر وہ ناشکری کریں گے تو ان کے لیے عذاب بھی زیادہ ہے. علماء نے کہا کہ مسلمانوں پر دو عنایتیں ہیں, تو اس لحاظ سے یہاں پر انسان بہترین جو ہے مخلوق ہے. پھر
फिर अल्लाह सुब्हान ने फरमाया सुम्मा रददनाहु फी असफल असाफिलीन, फिर हमने उसको नीचों से नीचा कर दिया। मतलब हर इंसान अपने अंदर एक खूबसूरती रखता है अगर वो देखना चाहे, उसको समझना चाहे तो, और उसके बाद उसको नीचों से नीचो कर दिया। मतलब नीचे से नीचा मतलब उसको बुढ़ापे में तब्दील किया उसकी जवानी को, या उसको कमज़ोर कर दिया जब उसके मौत का करीब आया, या उसका जब मौत आ गई, उसका जिस्म जब कब्र में चला गया, मिट्टी में मिल गया, सड़ गया, गल गया, अब वो नीचों से नीचों चला गया। मतलब नीचे जाने से मुराद ये है कि अल्लाह ताला ने जिस तरह उसकी तख्लीक की, जिस तरह से उसकी बनावट बनाई थी, अब वो ख़त्म हो चुकी है। यहाँ पर अल्लाह सुब्हान व तआला ने एक इशारा किया है कि अल्लाह ताला ने जिस किसी इंसान को जिस तरीके से बनाया है, कोई खूबसूरत है, किसी का गोरा रंग है, किसी के नाक और नक्शा बहुत बेहतरीन तरीके से है, और किसी को अल्लाह ताला ने कुव्वत और ताकत दी है, जिस्मानी लिहाज से बहुत मजबूत है, जो भी अल्लाह सुब्हान व तआला की तरफ से उसे इनायतें मिली है, अल्लाह सुब्हान व तआला की तरफ से उसको जो कुछ मिला है, एक न एक दिन वो ख़त्म होने वाला है, वो नीचे चले जाएगा। मतलब वो अल्लाह सुब्हान व तआला ने जो नियामतें उसको दी है वो सब की सब ख़त्म होने वाली है, वो कमज़ोर हो जाएगा। और हम सब जानते हैं कि दुनिया बहुत तरक्की कर चुकी है, बहुत सारी बीमारियों के लिए दवाइयां निकाल चुकी हैं, लेकिन बुढ़ापे का इलाज आज तक कोई नहीं निकाल सका। कितने ही ज़्यादा हार्मोन्स और बहुत सारे जो है दवाइयां और केमिकल्स लोग इस्तेमाल करते हैं, और ये कोशिश में है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा जी सके, जितने लाइफ के प्रिकॉशन से वो लेते हैं, लेकिन फिर भी वो बुढ़ापे को रोक नहीं सकते। मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि अल्लाह ताला ने जितनी भी बीमारियां पैदा की हैं तो ऐसी कोई बीमारी नहीं है जिसका इलाज नहीं है सिवाय बुढ़ापे के। मतलब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद फरमाया कि हर बीमारी का इलाज अल्लाह ताला ने रखा है, लेकिन बुढ़ापे का कोई इलाज नहीं है। बुढ़ापा हर एक को आना यकीनी है, मतलब वो कमज़ोर से कमज़ोर हो जाएगा। तो अल्लाह ताला ने कहा कि हमने इंसान को बेहतरीन तरीके से बनाया है, फिर बाद में उसको नीचों से नीचे कर दिया। इसके बाद मैंने मुस्लिम शरीफ की एक हदीस आपके सामने पढ़ी, अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाता है इन्नल्लाहा खलक आदम अला सूरतिही, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह ताला कहता है आदम को मैंने अपनी सूरत पर पैदा किया। मतलब अल्लाह ताला जो है खूबसूरत है और वो खूबसूरती को पसंद करता है, और अल्लाह ताला ने इंसान को भी बहुत खूबसूरत बनाया है। इसी तरह मुस्लिम शरीफ की एक और हदीस मैंने आपके सामने पढ़ी थी इन्नल्लाहा ला यंजुरु इला अजसामिकुम वला इला सुवरिकुम वलकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम व आमालिकुम, कि अल्लाह ताला तुम्हारे जिस्मों को और तुम्हारी सूरतों को नहीं देखता। मतलब आपका जिस्म कितना मजबूत है, आप कितने हवी हैकल है, कितने ऊँचे हैं, कितनी क़ुव्वत और तवानाई आपके पास है, और न तुम्हारी सूरतों को देखता है। मतलब आपका रंग कैसा है, आपका नाक नक्शा कैसा है, आप किस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं, अल्लाह ताला ये चीज़ों को नहीं देखता। मतलब अल्लाह ताला के पास ये शर्तें है ही नहीं कि अगर वो किसी इंसान को जांचना चाहे कि अच्छा कौन है और बुरा कौन है, तो अल्लाह ताला ये चीज़ें नहीं देखता। और अल्लाह सुब्हान व तआला ने फरमाया कि बल्कि अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों को और तुम्हारे आमाल को देखता है, अल्लाह ताला तुम्हारी नीयत को देखता है। एक शख्स है बहुत खूबसूरत है लेकिन उसकी नीयत बुरी है, अल्लाह को वो पसंद नहीं है। एक शख्स है काला कलोटा है, हबशी है, ग़ुलाम है, लेकिन उसकी नीयत साफ़ है तो अल्लाह ताला उसको पसंद करता है। अल्लाह ताला तुम्हारी नीयतों को यानी तुम्हारे दिलों को और तुम्हारे आमाल को देखता है। दोनों चीज़ें ज़रूरी है कामयाबी के लिए, अल्लाह की पसंदीदगी के लिए, दोनों चीज़ों का होना लाजिम है। एक तो नीयत खालिस हो और अमल हो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक, दोनों चीज़ों का होना इंतहाई ज़रूरी है। तो हमने देखा सूरह तीन आयत नंबर 4 और 5 में अल्लाह ताला ने हर इंसान को बेहतरीन तरीके से बनाया है, फिर बाद में उनको कमज़ोर कर दिया। फिर मुस्लिम शरीफ की हदीस मैंने आपको बताया कि अल्लाह सुब्हान व तआला ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, मतलब हर इंसान अपने अंदर खूबसूरत है। और मुस्लिम शरीफ की दूसरी हदीस मैंने आपके सामने बयान की जिसमें अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाता है कि अल्लाह ताला तुम्हारे जिस्मों को नहीं देखता, तुम्हारी सूरतों को नहीं देखता, बल्कि तुम्हारे दिलों को और तुम्हारे आमाल को, जो जितनी अच्छी नीयत करके जितने अच्छे आमाल करके आएगा
बस वही अल्लाह के नज़दीक कामयाब है, वही अल्लाह को महबूब है। चलिए हम आगे चलते हैं। इस दर्स को जो है सिर्फ तीन हिस्सों में बांटा गया है, वो तीन हिस्से इस तरह से हैं। पहला जो हिस्सा इसका ये है कि खूबसूरती लेकिन बग़ैर ईमान के, यानी जो शख्स शिर्क करता है, बिदअत में मुलव्वस है लेकिन इंतहाई खूबसूरत है, उसका मामला क्या होगा। एक बड़ा ही मशहूर वाक़या एक शख्स का सीरत में मिलता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का, जिसके ताल्लुक से एक आयत सूरत नाजिल हुई, सूरह लहब, तब्बत यदा अबी लहब व तब, कि अबू लहब के हाथ हलाक हो गए। तो आपको पता है अबू लहब का नाम अबू लहब नहीं था, इसका नाम अब्दुल उज्जा था। उज्जा उनका एक माबूद था, एक लकड़ी का बना हुआ जिसकी वो पूजा इबादत करते थे, मतलब उज्जा का गुलाम। अबू लहब का नाम अबू लहब नहीं था, इसका नाम अब्दुल उज्जा था, और इसको अबू लहब इसलिए कहते थे कि लहब का माना होता है आग का अंगारा, और अबू लहब आग के अंगारे का बाप। मतलब ये शख्स इंतहाई सुर्ख रंग का था, लाल लाल एकदम गोरा, और जब गुस्सा आता इसको या खुश होता तो उसका लाल, उसका जो रंग है वो लाल हो जाता, और ये इंतहाई खूबसूरत था। और इसकी बीवी जिसको उम्मे जमील कहा जाता है, असल में इसका नाम उम्मे जमील नहीं कुछ और था, उम्मे जमील इसको इसलिए कहते थे खूबसूरती की माँ, ये भी बहुत खूबसूरत थी। और इसके दो बेटे उतबा और उतैबा, ये भी बहुत खूबसूरत थे, जो पहले रिश्ते में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद थे। आपकी दो बेटियाँ इनको दी गई थी, जैसे अल्लाह के रसूल ने जो है नबूवत का ऐलान किया तो अबू लहब ने हुक्म दिया कि दोनों बेटों को, कि अल्लाह के रसूल की बेटियों को तलाक दे दे। बाद में एक के बाद एक दोनों से हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ने जो है निकाह किया था। तो ये बहुत खूबसूरत ख़ानदान था, और ये शख्स भी बड़ा खूबसूरत था, इसलिए इसको अबू लहब कहते थे, खूबसूरती मतलब आग के अंगारे का बाप कहते थे इसको। इसका नाम असल में अब्दुल उज्जा था, लेकिन ईमान नहीं लाया, और सबसे पहले इसने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की। आप इसको ज़रा गौर से देखिए, इसके हालात को। ये एक खूबसूरत शख्स है, और रिश्ते में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा है, सगा चचा, मतलब ख़ानदान भी बड़ा ऊँचा है, और माल और दौलत के लिहाज से काफ़ी बड़ा था ये शख्स, बहुत रईस था ये शख्स। और साथ ही साथ चौथी चीज़, ये खाने काबा के मुतवलियों में से था, मतलब वो खाने काबा की देखभाल करता था, मतलब उसके पास पोस्ट भी थी, पैसा भी था, कुरैश के ख़ानदान से था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल से आ रहा था, और दिखने में गोरा और बहुत खूबसूरत था, लेकिन ईमान नहीं लाया। तो उसके ताल्लुक से देखिए, और तकलीफ़ें दी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो उसके ताल्लुक से सूरत नाजिल हो गई। अल्लाह ताला को उसकी खूबसूरती से कोई लेना देना नहीं, वो किस ख़ानदान से, अल्लाह सुब्हान व तआला को कुछ लेना देना नहीं है। यहाँ तक कि अल्लाह सुब्हान व तआला ने कुरान में कहा, तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब, कि अबू लहब के दोनों हाथ हलाक हो गए, मतलब वो जहन्नम में जाने वाला है, बर्बादी है उसके लिए, और उसका माल और उसकी कमाई, कमाई से मुराद उसकी औलाद, उसके काम ना आई, जिस पर वो अकड़ता था उसके माल पर, उसकी औलाद पर। तो उसको एक ऐसी बीमारी हो गई थी जिल्द की, कि वहाँ पर एक तसव्वुर था अरबों में कि बीमारी एक से दूसरे को जो है फैलती है, कोढ़ के किस्म की एक बीमारी थी। तो कोई उसके करीब नहीं जाता था, यहाँ तक कि वो उस बीमारी में मर गया, उसका खूबसूरत जिस्म कुछ काम का नहीं रहा, और जब मर कर उसकी लाश जब सड़ने लगी, तीन दिन हो गए, कोई उसको छूने वाला नहीं था। लोगों ने जब नाम रखना शुरू किया तो उसके बच्चों ने लकड़ियों के ज़रिए से उसकी लाश को खींचा और एक गड्ढे में बंद कर दिया, और पत्थरों से उसको बंद कर दिया। तो दुनिया में भी उसके लिए रुसवाई थी, उसकी खूबसूरती, उसका माल, उसकी औलाद उसके काम नहीं आई। और उम्मे जमील जो, जिसके ताल्लुक से कुरान ने कहा कि वमरातुहू, कि उसकी जो बीवी थी, उसी सूरत में ये लकड़ियाँ जमा कर कर के लाएंगी अबू लहब को जलाने के लिए जहन्नम में। वो इसलिए क्योंकि यही बढ़ाती थी, उकसाती थी अबू लहब को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़। इसलिए मुफस्सरीन ने लिखा, उन औरतों का भी यही हाल होने वाला है जो गुनाह के काम में और मासियत के कामों में अपने शौहर, अपने भाइयों, अपने बापों को जो है ये उभारते हैं गुनाहों की तरफ, लड़ाई करने के लिए, झगड़ा करने के लिए, रिश्ते तोड़ने के लिए, इनका हाल भी ऐसे ही होगा। तो इसका ये उकसाती थी अबू लहब को लड़ाई के लिए। तो ये जहन्नम में अबू लहब के पास लकड़ियाँ ला कर रखेंगी ताकि आग और बढ़े, ताकि उसको और अजाब मिले, और ये भी कोई खुश नहीं रहेंगी, इसको भी अजाब होता रहेगा। तो ये इसका मामला हुआ। देखिए, इतना हसब और नसब, खूबसूरती, इसके कुछ काम नहीं आई। इसी तरीके से हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से जो है, उनके ज़माने में एक शख्स था जिसका नाम जो है ख़िदार बिन सालिफ था।
इसके ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि इंसानों में सबसे बदतर इंसान वो किदार बिन सालिफ था। और कुरान ने खुद कहा, कुरान मजीद में जो है अल्लाह सुबहान तआला ने खुद कहा कि एक बदबख्त उठा जिसने उस ऊँटनी के कोंचे काट दिए। मतलब ऊँटनी का वाक़ इस तरह था कि जो सालिह अलैहिस्सलाम की कौम थी, उन्होंने कहा कि हम आपको नबी मानेंगे, कोई निशानी बताओ। उन्होंने दुआ की और एक पहाड़ से एक ऊँटनी जो है हामिला ऊँटनी निकल आई। बेजान चीज़ से अल्लाह ताला ने जानदार चीज़ को पैदा किया। फिर ये तय किया गया कि जो कुआं था उस कबीले का, एक दिन ऊँटनी पानी पिएंगी और एक दिन पूरे बस्ती वाले उसको इस्तेमाल करेंगे। लेकिन ऊँटनी जब पानी पीती तो पूरा पानी पी जाती। ये आजमाइश थी अल्लाह की तरफ से कि तुमने निशानी मांगी तो निशानी मिल गई, लेकिन अब इस पर तुमको सब्र करना पड़ेगा। तो ये लोग बड़े परेशान हुए। लोगों ने कहा कि कौन इसको कत्ल करेगा, जो उस ज़माने के मुनाफिक और मुशरिक लोग थे, उन्होंने कहा कौन इसको कत्ल करेगा। तो लोग डर रहे थे क्योंकि ये जान चुके थे कि अल्लाह की तरफ से ही निशानी है। तो एक बहुत ही खूबसूरत औरत थी और काफ़ी माल वाली औरत थी, उसने कहा कि जो इस ऊँटनी को कत्ल करेगा मैं उससे निकाह करूँगी। तो किदार बिन सालिफ ये भी एक शख्स, बहुत ही खूबसूरत शख्स था, जिसके ताल्लुक से अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह तफ़सीर जो है क़िससुल अंबिया के अंदर लिखा कि इसका सुर्ख रंग था और नीली आंखों वाला ये शख्स था और अपनी खूबसूरती की वजह से पूरे कबीले में मशहूर था। तो ये सबसे पहले आगे बढ़ा और उसने उस ऊँटनी के जो है पैर काटे और उसको जो है कत्ल कर दिया। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इंसानों में सबसे बदबख्त इंसान वो था जिसने हज़रत सालेह की उस निशानी को ख़त्म किया था। तो याद रखिए, इसकी खूबसूरती देखिए, इसके काम नहीं आई। इतना खूबसूरत होने के बाद भी कुरान ने इसको कहा कि ये सबसे बदबख्त इंसान था। अल्लाह के रसूल ने फरमाया इंसानियत में सबसे बदबख्त था। तो देखिए, अगर आपके पास खूबसूरती है, मैंने दो ही मिसालें ली, लेकिन ईमान नहीं है तो कोई फ़ायदा नहीं है। अल्लाह सुबहान व तआला ने कुरान मजीद में सूरह मायदा के अंदर फरमाया है इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह फ़क़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्ना, जिसने अल्लाह के साथ शिर्क किया उस पर जन्नत हराम है, कभी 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 जन्नत में नहीं जाएगा। कितना ही खूबसूरत इंसान हो तो वो अपनी खूबसूरती पर कितना ही अकड़ ले, कितना ही घमंड कर ले, लेकिन उसने एक शिर्क किया, ईमान नहीं लाया है, रसूल की नाफरमानी की है, तो वो जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता। चलिए अब दूसरे हिस्से में आते हैं हम। यहाँ पर खूबसूरती किसी के पास नहीं है दुनिया की नज़र में। वैसे तो अल्लाह ताला ने कहा कि सारे इंसानों को अल्लाह ताला ने अपनी सूरत पर पैदा किया है। आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अपनी सूरत पर पैदा किया है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए, वो लोग जो दुनिया की नज़र में खूबसूरत नहीं कहलाते हैं लेकिन ईमान की वजह से अल्लाह के नज़दीक उनका क्या मुकाम है, ज़रा देखिए आप। हदीस में आता है कि तीन लोग ऐसे हैं जो ग़ुलाम ख़ानदान से थे लेकिन सबसे बेहतरीन लोग थे, अल्लाह के रसूल ने तारीफ़ की उनकी। एक कहा कि हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु, दूसरा हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम, और तीसरा वो शख्स जिसने हज़रत हमज़ा को पहले शहीद किया था, बाद में इस्लाम कबूल किया, बाद में उसने मुसल्लमा को कत्ल किया जिसने झूठा नबूवत का दावा किया था। तो जो कत्ल करने वाले हैं वो भी हबशी ख़ानदान से थे, जिसने जो है मुसल्लमा इब्ने कज़्ज़ाब को कत्ल किया था। और ये ईमान लाने से पहले जब हज़रत हमज़ा को इन्होंने शहीद किया था, इनका निशाना बड़ा तेज़ था, बहुत अच्छे से जो है ये जो नेज़ा आता है फेंकने में माहिर थे। तो इनको हिंदा ने ख़ास बुलाया था हज़रत हमज़ा को शहीद करने के लिए, बदला लेने के लिए। तो जब हज़रत हमज़ा को उन्होंने शहीद किया लेकिन जब ईमान लाए तो इनको बड़ा अफसोस होता, इतना अफसोस कि गम में डूबे रहते कि मैंने सबसे बुरा काम दुनिया में जो किया वो हज़रत हमज़ा को शहीद किया था। लेकिन जैसे ही मुसल्लमा ने जो है नबूवत का दावा किया, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में उसके ख़िलाफ़ जो है जंग छेड़ी गई, तब यही शख्स थे यही जिन्होंने जो है उसको जो है निशाना बनाकर जो है कत्ल किया था। और उसके बाद वो कहते थे कि मैंने दुनिया में जो सबसे अच्छा काम किया वो ये कि उस शख्स को कत्ल किया जिसने नबूवत का दावा किया था। तो इन तीनों के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल फरमाया था बेहतरीन लोग हैं। तो अब हज़रत बिलाल देखिए, अबू लहब अल्लाह के रसूल का चचा, खूबसूरत इंसान, माल और दौलत सब सारी चीज़ें हैं, लेकिन अब हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह उनके ताल्लुक से सुनिए, ख़ानदान का अता पता नहीं है कौन है, ग़ुलाम ख़ानदान से हैं, दिखने में काले कलोटे हैं, कोई कशिश नहीं, कोई खूबसूरती नहीं। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज जाकर आए और कहा कि
मैंने जन्नत में अपने कदमों के, अब मैंने अपने आगे कुछ कदमों की आहट सुनी, मुझे लगता है वो कदमों की आहट बिलाल की थी। देखिए जन्नत की बशारत दुनिया में, मतलब अल्लाह ताला को उनकी खूबसूरती दुनिया की नज़र में है नहीं है, कैसे दिखते हैं, कौन से ख़ानदान से, नहीं, अल्लाह पर ईमान लाए हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करते हैं, काफ़ी था, बस यही अल्लाह को मंजूर है और यही अल्लाह सुबहाना ताला चाहता है, और इसी वजह से अल्लाह सुबहाना ताला अपने बंदों से मोहब्बत करता है। तो कहा कि जन्नत में मैंने कदमों की आहट सुनी और वो मुझे उम्मीद है कि वो कदमों की आहट बिलाल की थी। पूछा ऐसा कौन सा अमल करते हो? हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह फरमाते हैं कि हो सकता है मैं जब भी नमाज के लिए जाता हूँ तो तहतुल मस्जिद और तहतुल वज़ू पढ़ लेता हूँ, हो सकता है इसकी वजह से अल्लाह सुबहाना ताला ने ये मुझे जो है इनाम दिया। तो देखिए इसी तरह हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से आता है, ये ग़ुलाम ख़ानदान से थे, तफ़सीर इब्न कसीर में आप पढ़ सकते हैं इनके ताल्लुक़ से, सूरह लुक़मान की तारुफ़ के अंदर, कि एक शख्स आया जो ग़ुलाम ख़ानदान से था, वो भी आकर जो है कहने लगा कि ए लुक़मान तुम में क्या ख़ास बात है कि लोग तुम्हारी बातों को बड़े गौर से सुनते हैं, रास्ते से चलने वाला भी बैठ जाता है तुम्हारी तकरीर सुनते हुए, लोग अपने झगड़े लेकर तुम्हारे पास आते हैं उनको सुलझाने के लिए और तुम फैसला करते हो और दोनों फरीक खुश हो। कोई कुछ कह दिया कि किसी को कहना नहीं है, राज की बात है, किसी को बताता नहीं हूँ मैं, अमानत में खयानत नहीं, और बेफ़ायदा बातों से बचता हूँ मैं, फजूल बातों से जिसका कोई फ़ायदा नहीं है, दुनिया भी फ़ायदा भी नहीं और दीन का फ़ायदा भी नहीं, और मैं रिश्तों को जोड़ता हूँ, रिश्ते तोड़ने से रुक जाता हूँ, हो सकता है अल्लाह सुबहान तआला को ये चीज़ मेरी पसंद आई हो। तो ये दानाई और हिकमत दीन पर अमल करने की वजह से मिली, और आप जो है दिखने में जो है काले कलोटे थे, हबशी ख़ानदान से थे, ग़ुलाम ख़ानदान से थे। याद रखिए इंसान की खूबसूरती उसकी ज़ुबान में होती है, मशहूर मुहावरा है द ब्यूटी ऑफ अ मैन इज़ इन हिज टंग, ये बहुत मशहूर जो है फ्रेज़ है कि इंसान की खूबसूरती उसकी ज़ुबान में होती है। आपने ख़ुद देखा होगा, आपने ख़ुद ऐसे वाक़यात अपने आँखों के सामने देखे होंगे, कुछ लोग रहते हैं छोटे बच्चे, जैसे एक जगह मैं गया तो मैंने देखा बहुत अच्छा, मतलब माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत बच्चे थे, नीली नीली आँखें, गोरा गोरा रंग, वो खेल रहे थे, मैं इस इलाके का नाम नहीं लूँगा कौन से इलाके में थे वो, तो मैंने बोला माशाल्लाह कितने अच्छे बच्चे ये, तो हमारे दोस्त ने कहा कि सिर्फ इनको दूर से देखना, नज़दीक नहीं जाना, जब ये मुँह खोलेंगे तो तुम बोलेंगे इससे ख़राब बच्चे मैंने आज तक नहीं देखा। मतलब लोग आपकी ज़ुबान की वजह से आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, आपकी जो है आपकी बातों को मानते हैं, आपकी तरफ आते हैं और आपको अच्छा समझते हैं। क्योंकि ऐसे ही एक वाकया हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम के साथ हुआ, वो जिसके पास ग़ुलाम थे उनके आका ने कहा कि लुक़मान मेहमान आए हैं तो एक बकरा ज़ुबा करो और इसकी दो सबसे बेहतरीन चीज़ें लेकर आओ, सबसे बेहतरीन चीज़। हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम गए, उसको ज़ुबा किया, उसकी ज़ुबान निकाली और उसका दिल निकाला और दोनों लेकर आ गए। तो कहा कि लुक़मान ये मैंने कहा सबसे बेहतरीन चीज़ें लाओ, तुम ये क्या लेकर आए? तो कहा कि ये दो चीज़ें सबसे बेहतरीन हैं, ये दो जिसकी दुरुस्त हो उसका सब कुछ दुरुस्त है, ज़ुबान आप कैसी बात करते हैं लोगों से, अखलाक अदब, और दिल आपकी नीयत और इखलास, मतलब सारे आमाल का दारोमदार नीयत के ऊपर है। हम पढ़ते हैं ना इन्नमल आमालु बिन्नियत, नीयत ख़राब है कितने भी अमल करते रहे ज़िंदगी भर कोई काम के नहीं। तो कहा कि दो चीज़ें बहुत असल है। उनके आका ने उनको आज़माने के लिए दूसरी बार कहा कि अच्छा ठीक है, अब तुम एक जानवर ज़ुबा करो और लेकर आओ। ज़ुबा किया, फिर से ज़ुबा लेकर आए। लोगों ने कहा कि वो उनके मालिक ने कहा कि पहले आपने मैंने अच्छे आज़ा लेकर आओ कहा कि जिसके ये उसके ज़ुबान में होती है। इसी तरह जो है जो अल्लाह सुबहाना ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इताअत गुजार होते हैं अल्लाह को वो महबूब होते हैं। एक वाक़या इससे पहले भी बयान में आया था कि एक काली कलोटी औरत, वो एक जो है एक जगह से गुजरी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी को जन्नती देखना है तो इस औरत को देख लो।
लोग परेशान, इसका क्या अमल था ऐसा जिसकी वजह से इसको जन्नती जन्नत के होने की बशारत दे दी गई। तो इसके ताल्लुक से ये वाकया भी आपने पहले सुन चुके होंगे बयान में, इस औरत को मिर्गी के दौरे पड़ते थे, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और कहने लगी, अल्लाह के रसूल मुझे मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, आप दुआ कीजिए कि ये बंद हो जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम्हारे लिए बेहतर है कि तुम इस पर सब्र करो। उसने कहा ठीक है मैं सब्र कर लेती हूँ, लेकिन आप इतनी तो दुआ कर लीजिए कि जब मैं मिर्गी के दौरे में मुलविस हो जाऊँ, पड़ जाऊँ, तो मेरा पर्दा ना खुले। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की और उसकी वो दुआ अल्लाह के रसूल सल्लम की वो दुआ कबूल हुई और वो औरत को जब भी दौरा आता उसका पर्दा नहीं खुलता। देखिए उस औरत को पर्दे का कितना ख्याल था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात का कितना ख्याल था। तो बस इसी वजह से अल्लाह सुबहान तआला ने उसको जो है जन्नत की बशारत दे दी। कोई नहीं जानते वो औरत का नाम नसब नामा किधर है, अहादीस में किधर से आता है, कुछ नहीं। कहा कि उसको जन्नत की बशारत है। तो खूबसूरती ये शर्त नहीं है जो दुनिया की नज़र में खूबसूरती होती है। वैसे अल्लाह ताला ने हर इंसान को बेहतरीन जो है तरीके से पैदा किया है, ठीक है। इसी तरह जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि जन्नती औरत के ताल्लुक से कि कौन सी औरत जन्नती है या कौन सी औरत बेहतरीन है। तो अल्लामा नासिरुद्दीन अल्बानी ने अपनी सहीहैन के अंदर जो है एक हदीस को लिखा है, वो हदीस इस तरह से हैं, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी वो औरत जन्नती है जो मोहब्बत करने वाली हो, ज़्यादा बच्चे देने वाली हो, जो अपने शौहर की तरफ बार बार लौट कर आती हो, जब इसका शौहर नाराज़ हो जाता है तो इसके पास आती है और अपने शौहर का हाथ अपने हाथ में लेकर कहती है कि ऐ मेरे सरताज, जब तक आप मुझसे नाराज़ रहेंगे मैं पलक भी नहीं झपकूँगी। तो यहाँ पर खूबसूरती का कहीं भी जिक्र नहीं है कि बेहतरीन औरत वो है जो खूबसूरत है, कहीं भी नहीं बताया गया। क्या कहा कि जो शौहर की फरमा बरदार है और ज़्यादा बच्चे देने वाली है और बार बार अपने शौहर की तरफ लौट कर आने वाली है। आजकल मामला ऐसा है, एक खातून है, उनको पूछा गया कि आपको सबसे अच्छी जगह कौन सी लगती है, दुनिया की सबसे अच्छी जगह। तो उनका जवाब था कि दुनिया की सबसे अच्छी जगह मायका रहता है। बोले तो बेशक माँ से मोहब्बत होनी चाहिए, माँ बाप से मोहब्बत होनी चाहिए, लेकिन अब शादी के बाद आपके लिए जो प्रायोरिटी रहेंगी वो फर्स्ट अब शौहर रहेगा, उसके बाद माँ बाप है। शादी हो जाने का मतलब ये नहीं है कि माँ बाप को पूरी तरीके से छोड़ दिया जाए, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि जो प्रायोरिटी जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई आप उसको अपने मनमानी चेंज कर दें, ये भी नहीं होना चाहिए। अगर बेहतरीन औरत बनना है, जन्नती औरत बनना है, तो आपको शौहर को पहले प्रायोरिटी देना पड़ेगा, माँ बाप को बाद में। और ये उसूल है और ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है, तो इसको आपको मानना पड़ेगा। खैर, इसमें यहाँ पर जो बात बताई गई वो क्या थी कि जन्नती औरत के लिए कि वो जो है शौहर का कहाँ मानने वाली है, और जो है दूसरी अहदीस को भी अगर जोड़ दिया जाए तो वो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत गुज़ार होती है, शौहर की भी फरमाबरदारी करती है, ज़्यादा बच्चे देने वाली है, अपने शौहर की तरफ लौट कर आने वाली है। मतलब उसका दिल कहीं और दूसरे घर में है, दूसरी जगह पर नहीं लगता है, मतलब उसका दिल उसके शौहर के घर में ही अटका रहता है, बार बार लौट कर आने वाली है। और जब शौहर नाराज़ हो जाता है तो वो बेचैन हो जाती है। हमारे पास मामला उल्टा है, आप देखेंगे स्कूल और कॉलेज, क्योंकि मैं भी कॉलेज की ज़िंदगी से गुजरा हूँ, मैंने देखा है बहुत सारी चीज़ें कि बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड एक नया रिश्ता लोगों ने जो बनाया है, जबकि शरीयत में इसकी कहीं इजाज़त नहीं है। तो किसी बॉयफ्रेंड उसकी गर्लफ्रेंड उससे नाराज़ है तो वो उसके लिए बड़े बड़े वादे करता है, चांद तारे तोड़कर लाऊंगा और मैं तुम्हारे लिए ये करूंगा, और बाज़ार से लाता भी चीज़ें खरीद खरीद कर उसको ला ला कर देता है ताकि वो उसकी नाराज़गी को दूर कर सके। और यही मामला लड़कियों का होता है, वो इस तरह से करते हैं। लेकिन यही लड़के लड़कियाँ जो इस तरह का मामला करते हैं कि जब उनका बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड नाराज़ हो जाते हैं तो इतनी उनके पीछे जो है कोशिशें कर लेते हैं, लेकिन यही लोग जब निकाह होता है तो अपनी बीवियों के साथ ये मामला नहीं करते हैं। असल में ये चीज़ें करने की वजह से ये चीज़ ख़त्म हो गई है। असल चीज़ को ख़त्म करने से नकली चीज़ जो है हमारे अंदर आ गई, बेहुदा और फहश और गंदगी और बुरी बातें। जबकि जो है एक शौहर और एक बीवी का रिश्ता इस तरह से होना चाहिए, वो आपस में जितनी चाहे उतनी मोहब्बत करे, शरीयत ने उनको इसकी इजाज़त दी है, उनको अल्लाह और उसके रसूल सल्लम की जो तालीमात हैं कि एक शौहर अपनी इज्जत और अपनी मोहब्बत अपनी सारी चीज़ें अपनी बीवी के लिए रखे और बीवी जो है सारी चीज़ें अपने शौहर के लिए रखे। लेकिन जो है
हम दीन की सही तालीमात नहीं मिलने की वजह से हमारे हालात ऐसे हैं जहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला ने आपको हुक्म दिया है जिस तरीके से ज़िंदगी गुजारने का, उसको छोड़कर यही मामला हम वहाँ पर करते हैं जो हराम कारियाँ हैं, जो गलत चीज़ें हैं। तो ये एक जन्नत की औरत के ताल्लुक से जो है, इसी तरह जो है हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह उनके ताल्लुक से आता है कि आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत खिदमत करती, आपके लिए पकवान बनाती अपने हाथों से और अपने हाथों से उनको सर्व करती और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है खाने तक वहाँ पर बैठती और आपका इतना ख्याल रखती कि शायद ही किसी औरत को इतना ख्याल रखते हुए देखा गया। और आपकी इसी वजह से जो है एक बार जो है हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए, जब आपके हाथ में कुछ सालन या कोई शोरबा वगैरह था जो आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ले जा रही थी, तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कहा कि खदीजा से जिब्राइल का और अल्लाह सुबहान तआला का सलाम कहिए। अल्लाह सुबहान तआला ने सलाम भेजा हज़रत खदीजा के लिए और जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने भी सलाम भेजा, चूँकि जिब्राइल अलैहिस्सलाम सिर्फ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नज़र आते थे, हज़रत खदीजा को नज़र नहीं आते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा से कहा कि जिब्राइल तुम्हें सलाम कहते हैं, उन्होंने जो है सलाम का जवाब दिया और जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि इनको खुशखबरी सुना दीजिए जन्नत में बड़े बड़े महलों के ताल्लुक से और बड़े बड़े दरख्तों के ताल्लुक से जो इनको दिए जाने वाले हैं आपकी इस खिदमत के वजह से। तो आप देखेंगे कुरान को उठा लीजिए आप, जितने भी नबियों का जिक्र अल्लाह सुबहान तआला ने किया, अहदीस मुबारक को आप उठा लीजिए जहाँ पर भी सहाबा और सहाबियात का जिक्र किया, उनकी खूबसूरती को कभी वजह नहीं बताई गई जन्नत में जाने के लिए या उनके दर्जात को बुलंद करने के लिए, कहीं भी नहीं है, कहीं भी नहीं है। उल्टा खूबसूरती हम इसको एक नियामत नहीं कहेंगे कि आजमाइश है, बहुत बड़ी आजमाइश। चलिए आगे चलते हैं, इस दर्स का जो है तीसरा हिस्सा, इस बयान का तीसरा हिस्सा। पहला हिस्सा था हमारे पास कि खूबसूरती तो है लेकिन ईमान नहीं है, उनका क्या हाल होगा, दो मिसालें दी मैंने आपको। दूसरा था जो शख्स के पास खूबसूरती तो नहीं है लेकिन ईमान है। अब तीसरा, अल्लाह ताला ने जिनको खूबसूरती भी दी है और ईमान भी दिया है इनके ताल्लुक से, तो ज़रूर इस मामले में एक शख्सियत को तो कोई शख्स उसको भुला नहीं सकता, हर एक के जहन में वो शख्सियत जो है अच्छी तरीके से उजागर है। उनकी मिसालें वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुबहान तआला ने बहुत खूबसूरती अता की थी, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम। लेकिन अगर आप सूरह यूसुफ़ को पूरा पढ़ेंगे तो कहीं भी अल्लाह सुबहान तआला ने उनकी खूबसूरती का तज़किरा नहीं किया। अल्लाह सुबहान तआला ने जब भी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का जिक्र किया तो बस यही बात कही, हमने उनको हिकमत दी, हमने उनको इल्म दिया, हमने उनको हिकमत दी, हमने उनको इल्म दिया। खूबसूरती का जिक्र अल्लाह सुबहान तआला ने किया लेकिन कौन से माना में, किस तरह से किया, कि उनकी खूबसूरती को देखकर जो मिस्र की औरतें थी वो अपनी उंगलियां काटने लगी और बोलने लगी हाशाल्लाह ये तो कोई फरिश्ता है, इतना खूबसूरत इंसान। तो उनके अल्फाज को अल्लाह ताला ने कुरान में कहलवाया उनकी खूबसूरती के बारे में, लेकिन अल्लाह ताला ने ख़ुद कभी नहीं कहा कि हमने उनको एक खूबसूरती अता की थी, और इस तरह से कहीं भी बयान नहीं किया गया। इससे पता चलता है अल्लाह के नज़दीक जो क्राइटेरिया है, जो असल चीज़ है, वो है इंसान को जो है दीन का इल्म मिल जाए और उस पर अमल करने की तौफीक मिल जाए, ये असल है। तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से मैं पूरा वाक़या तो नहीं रखूँगा, आप लोग सभी जानते हैं और सभी लोगों ने जो है आपके इस क़िस्से को पढ़ा होगा, जिसके ताल्लुक से कुरान ने ख़ुद जब सूरह यूसुफ़ की शुरुआत की तो कहा कि अहसनुल क़सस, सबसे बेहतरीन क़िस्सा ये, और वाकई में नौजवानों के लिए बहुत बेहतरीन क़िस्सा ये, आप भी इसको ज़रूर बज़रूर पढ़िए। हम पूरा वाक़या तो नहीं रखते यहाँ पर, उसका एक छोटा सा हिस्सा रखते। सलाम ने ख्वाब देखा कि उनको 11 सितारे जो है और जो है चांद सूरज सजदा कर रहे हैं, तो जब उन्होंने अपने वालिद से कहा, उनके वालिद ने कहा, जो उनके वालिद थे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, इनको 12 बेटे थे, पहली बीवी से 10 बेटे थे, दूसरी से 2 थे, जिसमें से दूसरी बीवी से जो 2 बेटे थे उसमें से एक यूसुफ़ अलैहिस्सलाम थे और उनका एक छोटा भाई भी था। तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने जो है ख्वाब सुनाया तो याकूब अलैहिस्सलाम समझ गए, अम्बिया ख्वाब की ताबीर बआसानी कर सकते हैं, कहा कि अल्लाह ताला तुमको जो है नबी बनाने वाला है, लेकिन भाइयों से मत करना, उनके भाई उनसे जलते थे। फिर उसके बाद वाकया ये हुआ कि उनके भाइयों ने जलन के मारे उनको जो है घूमने के बहाने लेकर गए और एक कुएं में डाल दिया।
कुएं वालों में कुएं के पास से काफिला गुजरा, उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम को उठाया, देखा इतना निहायत ही खूबसूरत और हसीन बच्चा, कहा कि बड़े काम की चीज़ है, इसको हम बेचेंगे, और ले जाकर जो है मिस्र में बेच दिया। और जो मिस्र का जो अजीज़ था, जब फिरौनी हुकूमत नहीं थी, उनसे पहले की बात है, फिरौनियों से पहले दूसरे हुकूमत करते थे, इसलिए कुरान ने भी यहाँ पर लफ्ज़ इस्तेमाल किया अजीज़ मिस्र, और मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में कुरान ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया फिरौन। फिरौन ये जिस तरह से मुग़ल एक टाइटल है, वैसे फिरौन टाइटल है। उससे पहले दूसरे लोग हुकूमत करते थे। अजीज़ मिस्र ने उनको जो है ख़रीद लिया और कहा कि अपनी बीवी से कहा कि बच्चे को रखो, हो सकता है ये हमें कुछ फ़ायदा दे। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम फिर वहाँ पर जो है अपनी बचपन को उन्होंने वहीं गुजारा। वहीं जब वो अपनी जवानी को पहुँचे तो अजीज़ मिस्र की जो बीवी थी उसकी नीयत ख़राब हुई। उसके उनके ताल्लुक से आता है, इस औरत ने जिसके घर में यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, यूसुफ को बहलाना चाहा कि वो अपने नफ्स की निगरानी छोड़ दे और दरवाज़े बंद कर कर कहने लगी कि आ जाओ। यूसुफ ने कहा अल्लाह की पनाह, वो मेरा रब है, इसने मुझे अच्छी तरह रखा है, बेइंसाफ करने वालों को का भला नहीं होता। इस औरत ने यूसुफ़ की तरफ कसद किया और यूसुफ भी इसकी तरफ कसद करते अगर वो अपने परवरदिगार की दलील ना देखते। मतलब इस ताल्लुक़ से मुफस्सरीन ने लिखा है कि एक नामहरम मर्द और औरत का साथ बैठना हराम है तन्हा। क्यों? क्योंकि इंसान के बहुत इम्कान है कि वो उस फितने में पड़ जाए। क्योंकि देखिए यूसुफ अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से खुद कुरान ने कहा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने रब की निशानी ना देखते तो वो भी उसका कसद कर लेते, उसकी तरफ बढ़ जाते। इसकी तफसीर में इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा कि अल्लाह ताला ने उनको एक ख़ास निशानी दिखाई थी उस वक्त उनके आँखों के सामने, जिससे वो अपने आप को उन्होंने रोक लिया और वो उससे बच गए। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ ये मामला हुआ, जब वो अजीज़ मिस्र आया, सारी बातें सामने आईं, तो अजीज़ मिस्र की बीवी उल्टा यूसुफ अलैहिस्सलाम पर इल्ज़ाम लगाने लगी। यूसुफ अलैहिस्सलाम अपनी जो है वो बताते रहे कि मैं बेकसूर हूँ। और उसके बाद एक शख्स आया जो बहुत ही हाकिमाना उसने फ़ैसला किया यूसुफ अलैहिस्सलाम का। उसने पूछा कि कुर्ता कहाँ से फटा है, पीछे से फटा है, मतलब ये अजीज़ मिस्र की बीवी की गलती है, क्योंकि अगर इनकी गलती होती तो कुर्ता आगे से फटता। खैर वो फैसला हो गया, अजीज़ मिस्र जो है वो बात को समझ गया, उसने कहा कि इसको रफ़ा दफ़ा करो, छोड़ दो। लेकिन बाद में इस औरत ने फिर इस तरह की हरकत करनी चाही, तब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या दुआ की, قال رب السجن احب الي مما يدعونني الي والا تصرف عني كيدهن اصب اليهن وكن من الجاهلين। यूसुफ ने दुआ की, ऐ मेरे परवरदिगार, जिस बात की तरफ ये औरत मुझे बुला रही है इससे तो मुझे जेल खाना बेहतर है। क्योंकि उनको पता था कि इसकी खिलाफ वर्जी जब की जाएंगी इसकी बीवी की, तो ज़रूर ऐसी चाल चलेंगी कि मुझे जेल में जाना पड़ेगा। तो आपने कहा कि मेरे लिए जेल बेहतर है इस फितने में, इस गुनाह में जाने से अच्छा है। तो देखिए, आपने जेल को पसंद किया और कई साल आपको जेल में गुजारना पड़े, 7 साल या 9 साल जो है रिवायतों में आता है, लेकिन उन्होंने जो इसको पसंद नहीं किया। तो ये देखिए यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो है आपकी ज़िंदगी है, आपका जो क़िस्सा है, जो नौजवानों के लिए एक बेहतरीन इबरत है। इसी तरह जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद फरमाया कि एक नौजवान के लिए बेहतर है कि वो सर मार ले कि इसके बजाय उसको किसी नामहरम का हाथ लगे। किसी नामहरम को छूने से बेहतर ये कि वो अपने सर में कील मार ले, मतलब इतना जो है अल्लाह ताला इसको नापसंद फरमाता है, या वो कितनी तकलीफ़ बर्दाश्त करना पड़े तो कर ले, लेकिन किसी नामहरम को ना छुए। कि किसी नौजवान को कॉलेज है, उसका बदला अब यह है कि आप जो है उसकी शुक्रगुजारी करें और उसकी इताअत करें। अगर आप ऐसा नहीं करते तो यह क्या रहेगा, बेइंसाफी है। जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरे रब ने मुझे अभी तक अच्छा रखा है और मैं ऐसा करूंगा तो मैं बेइंसाफों में से हो जाऊंगा, नाइंसाफी करने वाले, और नाइंसाफी करने वालों को अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाता। चलिए देखिए हमारे सलफ सालेहीन के कुछ वाकयात मैं आपके सामने रखता हूं। इमाम सीरीन, इनके ताल्लुक से आता है, ये इंतहाई खूबसूरत थे और ये एक आलिम दीन थे, काफ़ी हदीसें आपने जो है जमा की। और इमाम सीरीन ये ताजिर थे, अपने हाथों पर कपड़ों का गट्ठा लेते और उसको जो है बाज़ार में बेचने जाते। एक बार का वाक़ है, वो एक शहर में दाखिल हुए, वहाँ पर एक औरत रहती थी जो बहुत ही मालदार थी और वो जिनाकारियाँ किया करती थी।
और इस तरह का कोई नौजवान जब शहर में आता तो अपनी लौंडियों के ज़रिए से उनको बुलाती फुसलाती और जो है उनके साथ इस गुनाह की तरफ जो है उनको दावत देती। इमाम सिरीन जो है रहमतुल्लाह अलैह जब वहाँ पर गुज़रे तो उनको जब ख़बर मिली उस औरत को इनके ताल्लुक से, कहा लौंडियों को कि मुझे कपड़ा ख़रीदना है, इस बहाने से उनको बुलाओ। उनको बुलाया गया और दरवाज़े लगा दिए गए और कहा कि अब मैं तुम्हारे साथ ये जो है बदकारी करना चाहती हूँ। इमाम सिरीन तो समझ गए कि अगर मैं ना कहूँगा तो ये औरत चिल्लाएंगी और मेरी इज़्ज़त उछालेंगी, जिससे मेरे नाम पर एक धब्बा लग जाएगा और ना लोग मेरी बात सुनेंगे, ना कुरान और हदीस जब मैं लोगों के सामने जब मैं पेश करूँगा तो लोग सुनेंगे नहीं उसको। मतलब एक बार इज़्ज़त जिसकी दागदार हो जाती है, जिसका कैरेक्टर, तो लोग उसकी बात सुनेंगे नहीं। वो जानते थे, वो आलिम दीन थे। तो उन्होंने एक चाल चली, एक तरकीब चली। अल्लाह ताला अपने बंदों को इसी तरह से बचाता है। देखिए यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को जैसे क्या मौजज़ा किया, एक निशानी बता दी अल्लाह ताला ने। यानी जो गुनाहों से बचने की कोशिश करता है अल्लाह ताला उसके लिए रास्ते आसान करता जाता है। कुरान मजीद में भी है, मैं हवाला जो है भूल गया, कि अल्लाह सुबहान तआला फरमाया कि जो बंदे हमारे रास्तों में कोशिशें करते हैं तो हम उनको जो है उनके लिए गुनाहों से बचने के लिए रास्ते आसान करते जाते हैं, अल्लाह ताला उनकी मदद फरमाते जाता है। लेकिन शुरुआत आपकी तरफ से होना, अगर आपकी नीयत नहीं है तो फिर जो है अल्लाह सुबहान तआला की मदद नहीं आती। तो नबियों के लिए मौजज़ा होता था, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को एक निशानी बता दी गई। इमाम सिरीन के ताल्लुक से क्या हुआ, आपने खुद तरकीब सोची, मतलब अल्लाह ताला ने जहन में डाला। अल्लाह ताला ने जहन में क्या डाला कि उन्होंने उस औरत से कहा कि तुम्हारे घर का बैतुल खला किधर है, मैं उससे ज़रा जाकर फारिग होकर आ जाता हूँ, फिर वो तुम जो गुनाह करने के लिए कह रहे हो वो हम कर लेंगे। तो उसने औरत ने कहा कि ठीक है, फला जगह बैतुल खला है, जाइए। वो इमाम सिरीन अंदर गए और अंदर की पूरी गलाजत अपने जिस्म पे लगा ली, पूरी अंदर की गलाजत, गंदगी, और कहा कि वो औरत के पास आए और कहा कि ठीक है अब आ जाओ। तो वो औरत बोली, इतना गंदा आदमी ऐसी हरकत करता है, इसको घर से बाहर निकालो, और वहाँ से उनको निकाल दिया गया। फिर उन्होंने गुस्ल किया, अपनी बीवी को जाकर पूरा वाकया सुनाया। तो ऐसे भी लोग हैं दुनिया में, अल्लाह ताला ने उनको खूबसूरती दी थी और दीन का इल्म भी दिया था, उन्होंने अपने आप को इस तरह से बचाया और यही अल्लाह के महबूब बंदे हुए। इसीलिए तो यहाँ आज खड़े रहकर हम इमाम सिरीन रहमतुल्लाह अलैह का नाम ले रहे हैं, इतनी इज्जत के साथ और इतने वक़ार के साथ, और इतना हम जो है मिसाल उनको जो है क़ायम कर रहे हैं दूसरे नौजवानों के लिए। तो इंशाल्लाह ताला उनके लिए दुनिया में भी जो है इज़्ज़त रही और आखिरत में भी इंशाल्लाह ताला अज्र सवाब रहेगा। इसी तरह का मामला जो है एक शख्स के साथ हुआ, शेख जो है मुहद्दिस नज़ीर दहलवी, बड़े मशहूर आलिम दीन हैं हिंदुस्तान के। ये एक बार ईशा की नमाज के बाद बाहर टहलने के लिए निकले तो देखा कि एक शख्स भीगा हुआ थरथराता हुआ इनके पास आया। तो उस शख्स को जानते थे, कहा क्या हुआ इतनी सर्दी में पानी में भीग कर क्यों आ रहे हो। कहा कि मेरे साथ वही वाकया हुआ जो इमाम सिरीन के साथ हुआ था। कहा कि एक औरत ने मुझे इस तरह से बहला फुसला कर ले गई और इस तरह से मामला किया, मैंने भी वही चाल चली और गलाजत लगा कर आ गई, तो औरत ने मुझे भगा दिया बोले वहाँ से। फिर मैं नहा कर आया और काफ़ी ठंड थी, तो शेख मुहद्दिस दहलवी जो थे नज़ीर दहलवी, उन्होंने उस शख्स को दुआ दी कि अल्लाह ताला तेरे जिस्म से ऐसी खुशबू पैदा करे जिस जो किसी को ना दी गई हो, और जो तूने अल्लाह के लिए, अल्लाह और उसके रसूल की इतात के लिए जो है ऐसा काम किया। तो जो शख्स ये वाक़या लिखता है कहता है, मैं उस शख्स से बार बार बाद में मिलता रहा तो मैंने देखा उसके जिस्म से खुशबू आती थी, और मैं उससे हर बार पूछता तुमने कोई इत्र लगाया है क्या, तो वो कहता कि मैंने कोई इत्र नहीं लगाया है। तो अल्लाह ताला ऐसी करामात भी करता है अपने बंदों के साथ जो गुनाहों से इस तरह से अपने आप को बचाने की कोशिश करते हैं। इसी तरह जो है हमने जो है एक और आखिरी बात बताकर अपनी बात में ख़त्म करूँगा। खूबसूरती, ये जो चीज़ है खूबसूरती, इसको हमने दुनिया की नज़र से समझा, जो एक ढकोसला है, एक दिखावा है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। और अक्सर क्या होता है, हमें बातें जब समझ में आती है, जब गैर कोई इस्लाम की तर्ज पर बातें करता है तो हम बोलते हैं अरे हाँ कितनी बेहतरीन बात कही उसने। हमें अल्लाह और उसके रसूल की बातें जल्दी समझ में नहीं आती है। कोई गैर मुस्लिम, कोई फ़िलासफ़र, कोई बहुत बड़ा राइटर जब इस्लाम के नुकात को समझाता है तब हमको बातें समझ में आती है। तो ऐसी एक शख्सियत है, आपने शायद सुना होगा नाम, नियोमी वुल्फ, एक खातून है। नियोमी वुल्फ एक खातून है, उसने किताब लिखी द ब्यूटी ऑफ मिथ, के खूबसूरती के जो ढकोंसले हैं, दिखा बनावटी चीज़ें हैं लोगों ने जो बना लिए। उसने कहा कि हर ज़माने में खूबसूरती का मियार जो है लोगों ने बदला है, सिर्फ इसलिए कि अपने प्रोडक्ट्स को बेचे, अपना मार्केट चलाए, पैसा कमाए,
उन्होंने कहा कि हर ज़माने में लोगों ने इसको तब्दील किया। जैसे आज के ज़माने में एक औरत के लिए खूबसूरती ये समझी जाती है कि एक दुबली पतली औरत हो, ऊंचा कद हो, तो उसको खूबसूरत माना जाता है। उसने कहा कि कुछ साल पहले ऐसा मामला था कि जो मोटी औरतें होती थी, फरबा औरतें होती थी, उनको खूबसूरत समझा जाता था। और किसी ज़माने में लोग ये सोचते थे, जैसा इससे पहले भी आपने मिसाल को सुना होगा, कि अरबों के ज़माने में जिनके दांतों में गैप होता था उसको खूबसूरत माना जाता था। लेकिन आज ये मामला है कि जिनके दांत पूरे मिले हों उसको खूबसूरत माना जाता है। तो ये शैतान की एक चाल है, और उन शैतान इंसानों की चालें हैं जो बस पैसा कमाने के लिए इस चीज़ों को जो है प्रोपोगेट करते हैं, बढ़ाते हैं, और लोगों के दिमागों को ख़राब करते हैं। और हम जो ऐसे इतने कमज़ोर हैं कि हमें अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात पर पूरा भरोसा नहीं है, उस पर हमारा जो है पूरा ईमान नहीं है, इस वजह से हम इनकी चालों में जो है फंसते जाते हैं। क्योंकि जो है आपने गौर किया होगा, जो अब जो लोग इस चीज़ को और अच्छे से जानते हैं, इस फील्ड में रहते हैं, जो फैशन की दुनिया होती है, आप देखेंगे एक राइटर ने इस बारे में ये भी लिखा कि क्या बात है कि हिंदुस्तान में एक बार, मतलब कुछ सालों से ऐसा हुआ था कि 4 साल मुसलसिल मिस यूनिवर्स भी इंडिया से और मिस वर्ल्ड भी इंडिया से चुने गए। क्या इंडिया में ही पूरे खूबसूरत लोग हैं? क्या 4 साल पूरे वर्ल्ड में किसी को खूबसूरत लड़कियां नहीं मिली जो मिस वर्ल्ड और मिस यूनिवर्स के लायक थी? तो उस लिखने वाले ने लिखा कि इसमें भी जो है कोई ना कोई एक चाल है, क्योंकि इंडिया एक बहुत बड़ा मार्केट है, इसमें सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट्स बिक सकते हैं, इसमें सबसे ज़्यादा डिज़ाइन के जो है कपड़े बिक सकते हैं। एक बहुत बड़ा मार्केट होने के नाते इस तरीके से ये हो सकता है। उसने डायरेक्ट तो नहीं लिखा उसको, लेकिन उसने एक अंदाज़ा बताया कि बस यही वजह हो सकती है कि अपना माल बेचने के लिए, अपने प्रोडक्ट्स बेचने के लिए, कॉस्मेटिक्स की चीज़ें बेचने के लिए ये चीज़ें की गई हो। और हर बार खूबसूरती के जो है मियार को बदला जाता है। और ये बात हम और आप भी समझ सकते हैं अगर थोड़ा सा हदीसों का मुताला करें। जैसे जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का के ताल्लुक से वाक़या आता है कि आप जो है हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास के पास, घर के पास से गुज़रे, तो अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास के पास एक हिजड़ा जो है बैठा हुआ था, और वो अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास से कह रहा था कि ए अब्दुल्ला, अगर हम लोग, यानी मुसलमान जो थे उस ज़माने में, कहा कि अगर मुसलमान खैबर के दिन जीत जाते हैं, तो उसने उस हिजड़े ने एक शख्स का नाम लिया, वो नाम मुझे याद नहीं है, कहा कि मैं उसकी फला बेटी से तुझे मिलाऊंगी, जो दिखने में बड़ी फरबा है, और वो जो लिबास पहनती है उससे जिस्म के उसके आज़ा नज़र आते हैं। उसने इस तरह से बयान किया, मतलब उस ज़माने में खूबसूरती का तसव्वुर था जो मोटी लड़कियां होती थी। तो अल्लाह के रसूल ने जैसे ही ये सुना तो आपने फरमाया इसको हका लो यहाँ से, और आज के बाद इनको अपने घरों के करीब मत आने दो। फहश को फैलाते हैं, बुरी बातें करते हैं, तो आज के बाद इनको अपने घर के करीब बिल्कुल आने मत देना। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह की खिलाफत में आपने ये सारे हिजड़े जो थे इन सबको मदीना से दूर कर दिया, और एक बस्ती उनको दे दिया, एक इलाका दे दिया था, ये फैश की चीज़ों को फैलाते थे। लेकिन इस वाक़े में क्या पता चला, उस ज़माने का फ़ैशन, उस ज़माने की खूबसूरती क्या थी? मोटापा, ज़्यादा मोटे जो होते थे। लेकिन आज का फ़ैशन तब्दील हो गया। इससे पता चला कि जैसे जैसे मीडिया हमको जो बोलता है कि आप ऐसे खूबसूरत दिखते हैं, तो बच्चे उसी में मुलविस हो जाते हैं, वैसे ही करने लगते हैं। आप देखिए लड़कों को भी स्पाइस कट बना के घूम रहे, बाल खड़े कर दिए, लेकिन पुराने लोग क्या बोलते हैं उनको, भाई तुमको कोई करंट वरंट तो नहीं लगा, बाल ऊपर खड़े कर देते हैं, तो दिखने में भी अच्छा नहीं लगता है वो। लेकिन फला हीरो ने पहना है, मीडिया उसको प्रोपोगेट कर रहा है, 2-4 मॉडल उसकी तस्दीक करने के लिए वो भी आ गए वैसे बनाकर, तो अब अपने को पूरा यकीन आ गया कि अब ये सही है। मतलब लोग जैसे रहेंगे, मीडिया जैसे बताएंगा, हम अपने आप को तब्दील करते हैं। तो आप हो सके तो इस किताब को देखिए, नियोमी वुल्फ की किताब जो है द ब्यूटी ऑफ द मिथ, उसने बहुत ही गहराई में बताया कि कैसे कैसे अपने बिजनेस चलाने के लिए, कैसे कैसे अपने जिस्म की नुमाइशों को करते हैं कि ऐसे खूबसूरत होते हैं, ऐसे लोग खूबसूरत होते हैं, ऐसे लोग खूबसूरत होते हैं, बार बार दिखाते हैं लोगों को, तो बार बार देखने से लोगों की नज़रों में बढ़ जाता है कि यही लोग खूबसूरत होते हैं, अब इस तरह से हमको करना चाहिए। उन्होंने कहा कि मुझे बुरखा बहुत अच्छा लगा,
तो पूछा गया कि क्यों बुरखा आपको क्यों अच्छा लगा, कहा कि एक औरत जब बुरखा अपने जिस्म पर डाल लेती है तो वो बहुत सारी जहनी कश्मकश से आज़ाद हो जाती है, उसको अब ज़रा भी फिक्र नहीं है कि उसको अब कैसे दिखना है और कैसा दिखने के लिए क्या कोशिशें करना है, वो सब छोड़ देती है और बहुत आज़ाद रहती है। और उसको इसकी भी फिक्र नहीं होती है कि मेरा जो शौहर होगा होने वाला वो मुझे पसंद करेगा, तो उस वो जिस ज़माने में जिस माहौल में रहता है उसके लिहाज से उसको वो खूबसूरती चाहिए, तो कहा मुझे उसकी भी फिक्र नहीं है। कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान नौजवान सिर्फ दीनदारी को देखते हैं, ये सारी चीज़ें नहीं देखते हैं। उसने कहा कि मुझे सारे पाखंड से आज़ादी मिल गई, इसलिए मुझे बुरखा बहुत अच्छा लगता है। अब मेरे जिस्म की साफ कैसे भी रहा उनको कुछ लेना देना नहीं है, उनको मेरे ईमान से लेना देना है। कहा कि बुरखा ये बहुत बेहतरीन चीज़ है जो औरतों को कई जहनी कश्मकश से जो है आज़ाद कर देता है। तो खूबसूरती का मियार जो है हमने इस तरह से बना लिया कि औरतें जो है अपने भवों को जो है बना रही है, क्यों, क्योंकि फला लोग बनाते हैं ज़्यादातर। इससे पहले देखिए हम कुरान की एक आयत मैंने आपके सामने रखी थी पिछले दर्स में अकलमंदी के अंदर के आपने देखा था, अल्लाह सुबहान तआला फरमाया कि जो है बदी यानी नापाकी, पाकी और नापाकी दोनों बराबर बिल्कुल नहीं हो सकते, भले से नापाकी की कसरत बहुत ज़्यादा हो। और कहा कि इल्म वाले बग़ैर इल्म वालों के बराबर नहीं हो सकते, मतलब जिनको कुरान और सुन्नत का इल्म है वो पाकी को अपनाएंगे चाहे वो कलील हो बहुत कम हो, और जिनको कुरान और सुन्नत का इल्म नहीं यानी बेइल्म लोग हैं वो क्या करेंगे, नापाकी को इस वजह से लेंगे क्योंकि उसकी कसरत ज़्यादा दिखती है। तो कितने लोग करते हैं, कौन करता है, फिल्म के हीरो हीरोइंस मॉडल्स ये और हमारे आसपास के रहने वाले जिनको हम हाई सोसाइटी के लोग कहते हैं, बस वो जैसा चलेंगे हम वैसा चलेंगे, तो ये बेइल्म लोग हैं कुरान के मुताबिक, हम बस अंधा बनकर उनके पीछे चल रहे हैं। तो याद रखिए खूबसूरती बस वही है जो अल्लाह सुबहान तआला ने कहा कि अल्लाह सुबहान तआला ने इंसान को बेहतरीन तरीके से पैदा किया, हर इंसान अपने अंदर बेहतर है, बस कामयाबी के लिए जो शर्त है वो है आपके आमाल, कौन अल्लाह पर कितना ईमान रखता है और कितना कितने ज़्यादा आमाल अच्छे करता है, बस अल्लाह के नज़दीक वही जो है महबूब बंदे हैं। तो ये चंद चीज़ें थी जो मैंने कोशिश की आपके सामने रखने की। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह सुबहान ताला हमारे नियतों को खालिस करे और अल्लाह सुबहान ताला हमें हिदायत दे कि हम नेक आमाल में ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें, अल्लाह सुबहान ताला हमें ज़्यादा से ज़्यादा आमाल करने वाला बनाए, और अल्लाह सुबहान ताला ये जो एक लानत जो झूठी खूबसूरती के नाम पर मीडिया जिसको फैला रहा है इससे हमको भी बचाए, हमारे घर वालों को, हमारे मुसलमान भाई बहनों को, और एक सादी ज़िंदगी गुजारने और पूरी तरीक़े से दीन पर अमल करने की नेक तौफीक अता फरमाए। अल्लाह सुबहानहू ताला हमको जब तक ज़िंदा रखे इस्लाम पर ज़िंदा रखे, जब भी हमारा खातिमा हो ईमान पर हमारा खातिमा हो। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।